Greeting student and welcome back to the English class. What are we going to do today? We are going to start a new chapter. और वो चैप्टर का नाम क्या है? The Voice of the Rain. ठीक है. एंड किसने लिखी है? वॉल्ट विटमैन ने. किसने लिखी है चिल्ड्रन? ये वॉल्ट विटमैन ने. अब देखो, अगर हम टाइटल देखें चिल्ड्रन, अगर हम यहाँ पर टाइटल देखें द वॉइस ऑफ द रेन, इसी में एक लिटरेरी डिवाइस है. क्या है इसमें? लिटरेरी डिवाइस है. देखो, वॉइस कभी रेन की हो सकती है? नेवर. रेन की तो साउंड होती है, राइट? और वॉइस तो किसकी होती है? ह्यूमन बीइंग की. तो रेन क्या है? नॉन लिविंग थिंग. और वॉइस क्या है? लिविंग थिंग. तो जब हम किसी नॉन लिविंग थिंग को लिविंग थिंग का एस्पेक्ट देते हैं तो वो क्या हो जाता है? पर्सोनिफिकेशन. क्या हो जाता है वो? पर्सोनिफिकेशन. आर यू क्लियर? तो देखो, सिर्फ टाइटल में ही एक लिटरेरी डिवाइस निकल के आता है. कैसे आता है? कि दिस वॉइस ऑफ द रेन. कभी रेन का वॉइस थोड़ी होता है, रेन की तो साउंड होती. वॉइस किसकी होती? ह्यूमन बीइंग की, राइट? व्हेन एन attribute, when a living thing, when a non-living thing gets an attribute of the living thing, it is known as personification. अब ये किसने लिखा है? ये लिखा है वॉल्ट विटमैन ने. आगे बढ़े. Now Walt Whitman was an American poet. तो कौन थे वॉल्ट विटमैन? अमेरिकन पोएट थे, एसेइस्ट थे एंड जर्नलिस्ट थे. ठीक है. Whitman is among the most influential poets and is often called as the father of the free verse. ठीक है. and is often called the father of the free verse का मतलब ये कि उन्होंने फ्रीली लिखा हुआ है, राइट? उन्होंने क्या किया है चिल्ड्रन? उन्होंने कभी चीज़ों को फ्री लिखा है. इसका मतलब ये हुआ है कि कोई राइमिंग सेंस नहीं है उसमें. ठीक है. उसका मतलब ही क्या होता है? फ्री वर्स होता है. क्या होता है चिल्ड्रन? उसका मतलब क्या होता है? फ्री वर्स. ओके. एंड ही वॉज बॉर्न. ठीक है. ही वॉज बॉर्न ऑन 31st May 1819 and he died on 26th March, okay, 1892. तो देखो, ये किसने लिखी है? द वॉइस ऑफ द रेन बाय वॉल्ट विटमैन. अब जब हम पोएट करते हैं, जब हम ये पोएम आगे करेंगे चिल्ड्रन, तो पहले हम इसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं ना. पोएम जो हम करेंगे, द वॉइस ऑफ द रेन इज एक्चुअली कॉन्वर्सेशन है. किसके बीच में? वॉल्ट विटमैन के बीच में. किसके बीच में? वॉल्ट विटमैन के बीच में और चिल्ड्रन एंड द रेन. ठीक है. द पोम द वॉइस ऑफ द रेन इज रिटन बाय वॉल्ट विटमैन. इट इज़ अ कॉन्वर्सेशन बिटवीन द पोट एंड द रेन. तो वो बता रहा है ना, इट इज़ द कॉन्वर्सेशन. इट इज़ द conversation between the poet and the rain. The rain explains its eternal journey in its birthplace, earth of the poet. तो किसको क्या करते हैं? वो क्या कर रहे हैं? अपनी क्या बता रहे? इटर्नल, नेवर एंडिंग जर्नी. इटर्नल का मतलब यहाँ पर क्या होता है? नेवर एंडिंग, राइट? तो अपनी पूरी की पूरी स्टोरी बताते हैं. ठीक है. अब नेवर एंडिंग कैसे हो सकता है, ये हम देखते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड में. नाउ लेट्स सी. अब ये क्या है? हमने बचपन में पढ़ा होगा. क्या है ये? वाटर साइकिल. क्या है चिल्ड्रन? ये वाटर साइकिल. ठीक है. हमने बचपन में पढ़ा होगा, क्लास 3 में हमने पढ़ा होगा कि वाटर साइकिल होता क्या है. तो वाटर साइकिल शोज द कंटिन्यूस मूवमेंट ऑफ वाटर विद इन द अर्थ एंड एटमोसफियर. है ना, कंटिन्यूस साइकिल है, तभी उसने बोला इटर्नल है. याद आया कुछ? देखो, अगर हम पीछे जाएं तो उसने यहाँ पर एक वर्ड बोला है इटर्नल. इटर्नल मतलब नेवर एंडिंग. नेवर एंडिंग क्योंकि यहाँ पर हमने क्या बोला है? एक वाटर साइकिल की बात करी है. ठीक है. जहाँ पर देखो, सन क्या करता है? सन फॉल्स ऑन दी वाटर बॉडीज. वाटर बॉडीज क्या होगी? ओशन हो गया, रिवर्स हो गए, पॉन्ड्स हो गए. ठीक है. इट इज़ अ कॉम्प्लेक्स सिस्टम दैट इंक्लूड्स मेनी डिफरेंट प्रोसेस.
ठीक है। नाउ पहले हम इसको समझ लेते हैं और फिर इसी के थ्रू हम पोइट्री के आगे बढ़ेंगे तो तुम्हें बहुत अच्छे से समझ जाएगा। ना वाटर लिक्विड वाटर इवेपोरेट्स इनटू वाटर वेपर। तो देखो, लेट मी टेक अ पेन। देखो सन की रेज पड़ रही है, राइट, और क्या है, वो क्या कर रहा है, इवेपोरेट कर रहा है। क्या इवेपोरेट कर रहा है, वाटर। क्या इवेपोरेट कर रहा है चिल्ड्रन, वाटर इवेपोरेट कर रहा है, राइट, इन द फॉर्म ऑफ वाटर वेपर। ठीक है, इवेपोरेशन जब हल्की ड्यू ड्रॉप्स पड़ती है। फिर कंडेंसेस टू फॉर्म क्लाउड, फिर उसके बाद कंडेंसेशन होता है एंड दे फॉर्म द क्लाउड। ठीक है, देखो आ गया, condenses to form cloud and precipitates back to earth। precipitation बारिश होना, सॉरी मैंने उसके ऊपर पेन लगा दिया, precipitation बारिश होना, राइट, back to earth in the form of rain and snow। ठीक है, rain and snow, water in different phases move through the atmosphere, transportation, liquid water forms across land, run off into ground, infiltration and percolation, and percolate into deep। percolation मतलब जब पानी यहाँ पर रहता है ना तो percolate होता है नीचे जो water level है उसमें, and through the groundwater moves into plant and evaporates from plants into atmosphere through transpiration। अब ट्रांसपिरेशन क्या होता है चिल्ड्रन, ट्रांसपिरेशन होता है जब बारिश होती है, यहाँ पर क्या है, पर्क्यूलेट होता है, वाटर अंदर चला गया तो ये पानी कौन लेगा, ये पानी लेंगे ये पेड़, हो गया। अब उसने क्या बोला है, जब ये इनटेक करेंगे तो कुछ ना कुछ पानी तो इवेपोरेट हो जाता होगा फ्रॉम प्लांट्स इन द एटमॉस्फेयर, और इस प्रोसेस को बोलते हैं ट्रांसपिरेशन। ठीक है, एक बार फिर से समझ लेते हैं कि जब प्रेसिपिटेशन होता है तो ग्राउंड में भी पानी गिरता है, फिर जब ग्राउंड में गिरता है तो वो क्या होता है, पर्क्यूलेट हो जाता है, पर्क्यूलेट इट सीप इन। ठीक है, फिर कुछ प्लांट्स के लिए क्या हो जाता है, ये पानी इनटेक करना शुरू कर देते हैं। जब इन प्लांट्स के थ्रू वाटर क्या होता है, फिर से इवेपोरेट होता है, उसको कहते हैं ट्रांसपिरेशन। ठीक है, दिस इज व्हाट आई एम गोइंग टू टेल। ठीक है, अब क्या हो रहा है, सन हो रहा है, गरम पानी हो रहा है, ऊपर जा रहा है, फॉर्म तो ये कंटिन्यूस है, नेवर एंडिंग प्रोसेस है। ठीक है, आगे समझ में, ओके। नाउ लेट्स मूव ऑन टू दी पोम। ठीक है, दीज आर दी फर्स्ट लाइन्स ऑफ दी पोम। ओके, व्हाट डज इट से, and who art thou, said I to the soft falling shower। अब who art thou, सबसे पहले ये इन वर्ड्स को जो कि ओल्ड फैशन्ड वर्ड है, जो ऑब्सलीट हो चुके हैं, उनको बोलते हैं आर्कियाक। ऐसे वर्ड्स को क्या बोलेंगे, आर्कियाक। जैसे दाउ आर्ट, ठीक है, तो इनको क्या बोलेंगे चिल्ड्रन, आर्कियाक। नाउ एंड हु आर्ट दाउ, उसने बोला एंड हु आर यू, सेड आई टू द सॉफ्ट फॉलिंग शावर। सॉफ्ट फॉलिंग शावर, रेन को। आई, पोएट इज टॉकिंग, इज लाइक हु आर यू, सेड द पोएट टू द रेन। ठीक है, कौन हो तुम, with strange to tell gave me an answer as here translated। with strange to tell, बहुत strangely किसी ने आंसर दिया, क्योंकि रेन तो आंसर करेगी नहीं, अगेन फिगर ऑफ स्पीच है ना, क्योंकि रेन कभी तो बातें कर ही नहीं सकती है, बट अब क्या कर रही है, रेन ह्यूमन की तरह बात कर रही है। gave me an answer and here and as here translated, अब बोल रहे यहाँ पर, अब इसके नीचे ट्रांसलेटेड है। I am the poem of earth, उसने बोला है मैं कौन हूँ, मैं poem of the earth हूँ। said the voice of the rain, said who, the voice of the rain। आगे समझ में, thou art how thou art are archaic word, old fashioned word। okay, next, now the explanation, जो हमने ये पैराग्राफ पढ़ा। The poem begins with the poet asking for the identity of the soft falling rain shower। Much of the surprise of the poet, the rain replies to his question, which the poet translates for his readers। The rain in its own voice, कभी रेन की वॉइस हो ही नहीं सकती, साउंड होती, tells the poet that she is the poem of the
अर्थ। तो वो कौन है? शी इज द पोम ऑफ द अर्थ। The rain is trying to say that as music or poetry gives pleasure to human beings, the rain gives happiness to Mother Earth. आ गया समझ में? Can we move on to next? Eternal I rise, impalpable, out of the land and the bottomless sea, upward to the heaven, whence vaguely formed, altogether change and yet the same. उसने क्या बोला? इटर्नल। इटर्नल मीन्स नेवर एंडिंग। आई राइज, ठीक है। पैलेबल, समथिंग दैट कैन नॉट बी फेल्ट, सम अनेबल टू बी फेल्ट बाय टचिंग, ठीक है। तो उसने बोला इटर्नल। इटर्नल इज विच इज एवर लास्टिंग, नेवर एंडिंग। आई राइज, ठीक है। किसको बोला गया है? वाटर को। समथिंग दैट कैन नॉट बी टच, क्या वाटर साइकिल को टच कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। वाटर वेपर को टच कर सकते हैं? नहीं। आउट ऑफ द लैंड, तो वाटर वेपर राइज होगा। एंड द बॉटमलेस सी, कभी डीप सी को बोला है। बॉटमलेस हो सकता है कहीं ना कहीं, डीप सी में तो कहीं होगा एंड होगा सी का, नीचे तो बॉटम होगा नहीं, बट उसने राइटर ने क्या करा है? बॉटमलेस करा है। अपवर्ड टू हेवन, किसकी? वाटर वेपर की बात कर रहा है। वेंस, वेंस इज अगेन एन आर्कियाक वर्ड। क्या है? आर्कियाक वर्ड। वेंस मीन्स वेयर। वेगली फॉर्म्ड, वेगली फॉर्म्ड दैट मीन्स अनक्लियर, फॉर्म्ड दैट इज क्लाउड्स, है ना। कुछ क्लियर नहीं होता है जब हम क्लाउड्स फॉर्म करते हैं चिल्ड्रन, तो कुछ क्लाउड्स क्या होते हैं? अनक्लियर होते हैं, धुंधला होता है। तो इसीलिए वो क्या कह रहा है? अनक्लियर, ठीक है। अपवर्ड टुवर्ड्स द हायर लेवल, ओके। वेगली फॉर्म्ड, ऑल टुगेदर चेंज एंड येट द सेम। बोलते यहाँ पर फॉर्म मीन्स मेड इनटू स्पेसिफिक शेप और फॉर्म। उसने बोला है कि क्या है? सब कुछ ना कुछ, सब कुछ तो चेंज हो रहा है ना। पानी वाटर वेपर बन रहा है फिर वापस आ रहा है, बट फिर भी वो सिमिलर हो रहा है, ठीक है। लेट्स सी द एक्सप्लेनेशन। द पोएट सेज दैट द रेन इज an eternal process, eternal, never ending, but it takes different forms at different times. It rises from the land and the deep sea in the form of intangible water vapor, intangible which we cannot touch, right, and goes up to the sky. कहाँ जाता है? sky में। There it takes an indistinct shape in the form of clouds, बताया था मैंने, जहाँ पर वेग फॉर्म्ड होता है, जो नॉन क्लियर है, राइट। Although it changes in its form or shape, its core matter remains the same. पर उसका core matter, पानी तो है, same होगा. Since vapor and clouds contain water, they can get transferred into other. The words impalpable and eternal indicate the nature is not fully understood and some part of it always remain beyond our reach. Okay. Now let's go to the third stanza. I descend to lap the dross, ठीक है, atomies, dust layers of the globe, and all that in them without me were seeds only, latent, unborn. अब वो क्या बोलते हैं? I descend, I come down. अभी पानी ऊपर चला गया था in the form of water vapor. अब वो बोल रहा है I come down, move or fall downwards, ठीक है। To lave, lave mean bathe, ठीक है। lave mean bathe, wash, right. The droughts, droughts, dry spells, धरती को बोला गया है, ठीक है, जो सूख चुकी है। atomies, atomies are very tiny particles, dust layers of the globe, dust layers of the globe, and all in them without me were seeds only, latent, latent is which is hidden, okay, which is dormant, which is inactive, unborn. तो ये किसको बोला गया है? सीड्स को बोला गया। क्या है? जब पानी की ज़मीन के अंदर रहते हैं और पानी गिरता है तब तक वो अनबॉर्न है। जैसे पानी उनको मिलता है तो रेन इज नीडेड फॉर एन अनबॉर्न, व्हाट डू यू कॉल इट, सीड्स ऑल्सो, ठीक है। तो लेट्स सी। The rain drops pour down from the above to wash away drought, dryness,
and dust layer in enveloping earth. ठीक है. Then it satisfies the thirst of the dry earth and heals everything that is disregarding and lying lifeless. The showers remove the dust particles and makes the earth clean and green, right? The rain also helps in the germination of seed. तभी तो उसने देखो, अगर हम पीछे जाएं तो उसने लास्ट लाइन में क्या बोल रहा है चिल्ड्रन, देखो. And latent unborn, we were seeds. Latent means which are hidden. तो जैसे ये क्या है, imagine this is the earth, तो यहाँ पर क्या है, seeds है, right? Now if the rain percolates down, the seed will grow into a beautiful plant. True or not? Right? The latent which are sleeping, which are inactive, and who are they are not born, right? So that is why germination of seeds which were lying dormant मतलब जो सोता हुआ है, जो अभी सोया हुआ है, due to a dry spell. Now let's come to the last stanza. And let us continue. And forever by day and night. And let's come to the last stanza. It says, and forever means continues. By day and night, I give back life to my own origin. So he's getting back to his life, to his own origin. And make pure and beautify it. ठीक है, तो वो कंटिन्यूस वाटर साइकिल की बात कर रहा है. ठीक है. फॉर सॉन्ग, अब क्या है, जो पोएट है वो क्या बन गया है, सिंगर को, और सॉन्ग को किसका कंपेयर कर दिया गया है, रेन को. इशूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस आफ्टर फुलफिलमेंट, टू फुलफिल, वॉन्डरिंग, टू ट्रैवल, राइट, wrecked and unwrecked, dully with love returns. And then it says wrecked and unwrecked. Wrecked and unwrecked, it means scared and not cared. It doesn't affect the rain nor the poet if someone listen to the rain or not. ठीक है. ड्यूली विद लव रिटर्न्स, ड्यूली विद लव रिटर्न्स. तो एक यहाँ पर सॉन्ग किसको कंपेयर किया गया है, रेन जैसे कि वाटर साइकिल को. देखो हमने यहाँ पर करा था ना, वाटर साइकिल क्या किया था हमने, यहाँ पर वाटर साइकिल देखा था, सॉरी ये देखो. तो एक ऑन गोइंग प्रोसेस है कि नहीं है, राइट. अब हमने जब नेक्स्ट वो बोल रहा है कि सॉन्ग क्या है, हमारा जो सॉन्ग है चिल्ड्रन वो किस तरह से है, राइट. वो भी एक कंटिन्यूस प्रोसेस है. जैसे एक सिंगर गाता है, ठीक है, वो फिर क्या करता है, उन वर्ड्स को लिखता है, पब्लिश करता है, फिर वो फेमस होता है और उसको क्या मिलता है, प्यार मिलता है इन द फॉर्म ऑफ अवार्ड, है ना, मिलता है ना सिंगर को. एंड अगेन ही बिगेन टू सिंग अनदर सॉन्ग. तो एक ऑन गोइंग प्रोसेस है जस्ट एज वाटर साइकिल. तो सॉन्ग को क्यों कंपेयर किया गया है रेन के साथ, कैसे, एक सिंगर है वो गाना गाता है, राइट, वो फिर अपना सॉन्ग क्या करेगा, पब्लिश करेगा, वो फेमस होगा, फेमस से उसको प्यार की तरह क्या रिटर्न होगा, उसको अवार्ड, अब फिर से वो नया गाना गाएगा. तो क्या है, ये एक कंटिन्यूस साइकिल है, ठीक है. और रिटर्न में क्या मिल रहा है, अवार्ड. अवार्ड इज द फॉर्म ऑफ लव, राइट. नाउ द रेन इज इन्वॉल्व्ड इन अ continued process for giving life on earth by providing water to dormant seed and making the earth more beautiful and full of greenery. उसने बोला है जो वाटर, जो रेन है वो एक कंटिन्यूस प्रोसेस में इन्वॉल्व है. क्यों, क्योंकि वो अर्थ को क्या दे रहा है, पानी दे रहा है. और डोमिनेंट सीड, डोमिनेंट मतलब जो लाइवली सीड्स ना हो, जो इनएक्टिव सीड्स हो, उनको क्या दे रहा है, पानी दे देकर उनको बड़ा कर रहा है, ताकि जो हमारी धरती है, ताकि जो हमारी अर्थ है वो क्या दिखे, बहुत सुंदर दिखे और फुल ऑफ ग्रीनरी दिखे. ओके. रेन हेल्प्स इन इनहैंसिंग द ब्यूटी ऑफ अर्थ. तो रेन कैसे हेल्प करेगी, टू इनहैंस द ब्यूटी ऑफ द अर्थ, है ना, करती है ब्यूटी ऑफ द अर्थ, इनहैंस करती है, पानी होगा, ग्रीनरी होगी, राइट, और हर जगह ब्यूटीफुल सीनरी होगी, राइट. Rain helps in enhancing the beauty of earth, as in the absence of water, everything turns dull or lifeless and dust accumulates everywhere. अगर पानी ना हुआ तो क्या होगा चिल्ड्रन,
पानी ना हुआ तो सब क्या होगा, ड्रॉट होगा, सूखापन पड़ जाएगा, मिट्टी हार्ड होनी शुरू हो जाएगी और वो बिल्कुल डल की तरह हो जाएगा। एंड डस्ट अक्यूमुलेट्स एवरीवेयर, एंड डस्ट विल अक्यूमुलेट एवरीवेयर, कोई साफ सफाई नहीं होगी। जब एक बार बारिश आ जाती है तो सब साफ लगने लगता है, राइट। Let's go to the next explanation. The last two lines are the poet's own words and his reflection upon the answers given by the rain. ठीक है, जैसे दिस वन फ्रॉम सॉन्ग, यहाँ पर है देखो, सॉरी दिस जो ये ब्रैकेट, फ्रॉम सॉन्ग इशूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस आफ्टर फुलफिलमेंट wandering wrecked and unwrecked, duly with love returns. Wrecked and unwrecked means, it means cared and not cared for. It doesn't affect the rain nor the poet if someone listen to the rain or not. It does not affect any poet or rain. Okay, now let's move on to the explanation. The last two lines are poet's own word. ठीक है, by his reflection upon the answers given by the rain. The poet observes that the life of rain is similar to that of a song. अब मैंने बताया था, a song or poem is creative at its best, right? It has the power to calm, heal, regenerate, transform and thrill. In the same way, repeated evaporation and condensation purifies the rain. जैसे एक सॉन्ग क्या करता है, हील करता है, रीजेनरेट करता है, न्यू एनर्जी लेके आता है, ट्रांसफॉर्म करता है, थ्रिल करता है, उसी वजह से जो हमारा जो रेन है, इवेपोरेट और कंडेंसेशन से प्योरीफाई करता है। ठीक है चिल्ड्रन, आर यू क्लियर? तो हमारा सॉन्ग किससे करा गया है, रेन से कंपेयर करा गया है। ठीक है, ओके, आर यू क्लियर? नाउ लेट अस डू दी कंटिन्यू। द entire environment gets drenched in the rain, wet in the rain. Dust particles settle down and there is greenery everywhere, which makes the whole earth beautiful to look at. The poet therefore draws a parallel between rain and music, as both have rhythm and ability to thrill. Both of them regenerate and beautiful life. Now let us do the literary devices. There are 4 literary devices and let us complete them. Okay children? Okay. Now let us do the literary devices. First, personification. Personification का मतलब क्या होता है children? Personification का मतलब ये होता है चिल्ड्रन, that the poet used non-living thing as a living thing in the poet. I am the poem of the earth. कौन बोल रहा है? ये रेन बोल रहा है। रेन कभी बोल सकता है? नहीं बोल सकता है, वो तो नॉन लिविंग थिंग है। Said the voice of the rain. ठीक है, तो ये किसने बोला है? Said the voice of the rain. तो ये कभी हो सकता है कि रेन बोले, एंड इवन वो द वॉइस ऑफ द रेन, पोएम एक खुद ही क्या है? पर्सोनिफिकेशन है। कभी ऐसा हो सकता है कि क्या बोलते हैं इसको, पोम, जो पोम है, वो जो रेन है उसका तो साउंड होता है, वॉइस किसका होता है? ह्यूमन बीइंग का। ठीक है, तो सबसे पहला जो हमारा क्या बोलते हैं फिगर ऑफ स्पीच या लिटरेरी डिवाइसेस, पर्सोनिफिकेशन। नेक्स्ट, मेटाफर, एन इनडायरेक्ट कंपैरिजन बिटवीन द क्वालिटीज ऑफ डिफरेंट थिंग्स। तो उसने बोला है जैसे मेटाफर और सिमली एज और लाइक यूज करते हैं, बट मेटाफर क्या करते हैं? एन इनडायरेक्ट कंपैरिजन between the qualities of different things. Let's see. I am the poem of the earth. Rain is being compared to a poem. How can rain be compared to a poem? क्या ऐसे कभी हो सकता है कि rain is being compared to a poem, right? तो उसने क्या बोला है? I am the poem of the earth. तो ये क्या है? सेकेंड लिटरेरी डिवाइस। और मेटाफर क्या होता है चिल्ड्रन? एन इनडायरेक्ट कंपैरिजन बिटवीन द क्वालिटीज ऑफ डिफरेंट थिंग्स। नेक्स्ट, hyperbole which is exaggerated statement. अब bottomless sea कैसे होता है ना? इमेजिन चिल्ड्रन, ये सी है, ठीक है, एंड कहीं ना कहीं तो इसका एंड होगा, तो बॉटमलेस, बॉटम जिसका कोई एंड ना हो, हाउ कैन दिस बी?
तो कोई हम जब स्टेटमेंट को बहुत ज़्यादा एग्जैजरेट कर देते हैं, दैट इज व्हाट बॉटमलेस सी इज। ठीक है, नेक्स्ट इमेजरी, विजुअल डिस्क्रिप्शन ऑफ समथिंग। जब हम वो सोचते हैं, जब हम विजुअलाइज कर सकते हैं कि क्या हो रहा है, सॉफ्ट फॉलिंग शावर है, तो दैट इज विजुअल इमेजरी। ठीक है, नाउ लेट अस कंप्लीट द थीम। पहले हम थीम पढ़ लेते हैं। द थीम ऑफ द पोम वॉइस ऑफ द रेन इज हाउ मैग्निफिसेंट द रोल rain plays in making the world lively and regenerates life every time it hits the earth. The rain does appreciate the favors and returns to the place from where it originated. तो हम क्या करते हैं, अगर हम थीम बताएंगे तो थीम में क्या है, it talks about regeneration. Okay, it talks about again where we started from, it will end and again it will start. It is the law of nature. ठीक है, so it is a free verse. Who had written it? Walt Whitman. किसने लिखा है children ये? Walt Whitman. Okay, that is what we've done today. Thank you. I hope you had I hope you understood the chapter well. Thank you children. Thank you very much.